Hello everyone, how all are you? I hope you will be fine at your place. So today we are going to start a new lesson from your textbook of class 9, that is Ayurveda. And it is from the same unit, that is awareness about health, your third unit. First of all, the question is here, what is Ayurveda? It is a well-known and very common word we use in our daily life, right? Ayurveda. First of all, we will learn about and understand about what is Ayurveda. Okay, Ayurveda, a natural system of medicine originated in India more than 3000 years ago. It is derived from Sanskrit words Ayur, it means life, and Ved means science of knowledge. Thus, Ayurveda translates to knowledge of life. As you can understand that Ayurveda means knowledge of life, जीवन का ज्ञान. और जैसे कि मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में बताया कि जो आयुर्वेद है वो 3000 साल से भी ज़्यादा पुराना हमारे भारत देश में ओरिजिनेटेड एक वेद है. इसका जो हम कह सकते हैं इसको जाना गया है या इसका उद्गम हम कह सकते हैं ओरिजिनेशन कहाँ से हुआ है, संस्कृत भाषा से लिया गया है. आयुर का मतलब होता है लाइफ यानी जीवन, और वेद का मतलब होता है साइंस ऑफ नॉलेज. अब इस लेसन पर एक छोटी सी स्टोरी आपकी बुक में, टेक्स्ट बुक में दी हुई है, और उसके थ्रू आपको आयुर्वेद के बारे में थोड़ा सा नॉलेज देने का प्रयास किया गया है. हालांकि दिस वेद इज अ ग्रेट वेद इन इटसेल्फ, एंड nowadays also there are so many research workers are researching on it. ठीक है, so हम इसको end हो गया ऐसे कह नहीं सकते. अभी भी researcher जो है research कर रहे हैं, अभी भी हर तरह के वेद पर जो है काम चल रहा है, and in the same manner आयुर्वेद पर भी अभी भी काम चल रहा है. But if you understand ये कितना पुराना वेद है, तो it is more than 3000 old years पुराना वेद है ये. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, लेसन सुनते हैं और समझने की कोशिश करते हैं. सबसे पहले हम लेसन को सुनेंगे, उसके बाद हम उसके एक्सप्लेनेशन को समझेंगे. आइए उस छोटी सी वीडियो क्लिप को देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं. यूनिट 3, अवेयरनेस अबाउट हेल्थ, रीडिंग सी, आयुर्वेदा. सुमन वॉज वेरी हैप्पी दैट मॉर्निंग. She had rightly recognized some of the important herbs that her grandmother wanted her to bring from the backyard. Dadi had many little patches of the backyard where wild herbs were cared for. There were Lycopodium, Bhringraj, and Aloe Vera. She liked the names and wanted to see how Dadi prepared medicines from the herbs. Dadi, we eat so many fruits and vegetables, but how do wild plants make medicines when some people say they are poisonous? All plants have some special features, and medical science owes the cure of many chronic diseases to the plant kingdom. Nature opens itself to Ayurveda with a cure to the chemical and biological imbalance. Dadi, have you studied all about Ayurveda? Suman asked. I will have to study the whole of Ayurveda all my life. I have only learnt a little till now. Will you tell me something about it? Suman asked curiously. There are several systems of medicines in the world. These mainly include allopathy, homeopathy, and Ayurveda. Allopathy is today the mainstream system of healthcare and treats the physical systems by using tried out medicines. Homeopathy is based on the doctrine of like cures like, whereby a substance that causes the symptoms of a disease in healthy people
will cure similar symptoms in sick people. Ayurveda is the ancient Indian system of natural and holistic medicine. When translated from Sanskrit, Ayurveda means the science of life. The Sanskrit root Ayur means longevity or life, and Veda means science. While allopathic medicine tends to focus on the management of disease, Ayurveda provides us with the knowledge of how to prevent disease and how to eliminate its root cause if it does occur. How old is this science? Suman looked into Dadi's wrinkled face. Quite old. The knowledge of Ayurveda was passed on orally for thousands of years through the lineage of sages in India until it was collated into a text, said Dadi smiling. The oldest known texts on Ayurveda are the Charaka Samhita, Sushruta Samhita and the Ashtanga Rudaya. These texts detail the effect that the five elements found in the cosmic system, earth, water, air, fire, space, have on our individual system and expound on the importance of keeping these elements balanced for a healthy and happy life. Ayurveda places great importance on one's pathya for lifestyle, eating habits and daily routine. Ayurveda also provides guidance on how to adjust our lifestyle based on the change of seasons. According to Ayurveda, each person will be influenced by certain elements more than others. This is because of their prakriti or natural constitution. Ayurveda categorizes the different constitutions into three different doshas. Yes, according to Ayurveda, each one of us has a unique mix of three mind-body principles which are responsible for our unique physical, mental and emotional characteristics. These doshas are the governing principles of intelligence that literally govern everything in the universe, and therefore each one of us, including you. Dadi, what kind of doshas are they? Wrong things? Suman tried to confirm. The three doshas are known as Vat, Pit and Kaph. Understand these three doshas and how to influence them, and you literally hold the reins of life in your hand. As the doshas govern everything, if you know how to balance them, you can eliminate ill health, create perfect balance, and therefore enjoy ideal health. Without any need for an external expert, doctor, guru, or anyone or anything outside your own self. According to Ayurveda, everything consists of different proportions of five fundamental elements: space, air, fire, water, and earth. Vat is expressed as space and air and is responsible for all communication and movement. Its qualities are light, dry, changeable, quick, cold and subtle, like the wind. Vat dosh, the space and air, energy that controls bodily functions as associated with motion, including blood circulation, breathing, blinking and your heartbeat. If kept in balance, it leads to creativity and vitality. When out of balance, it produces fear and anxiety. But Dadi, how is air,
water, fire, or earth felt in our bodies? Suman looked confused. Listen carefully. Pith is seen as fire and a little bit of water. Pith governs all energy and transformation in our bodies and the universe. Its qualities are like fire, hot, intense, sharp, dynamic, sour, acidic, related to color, red, orange, yellow, etc. This is the energy that controls the body's metabolic systems, including digestion, absorption, nutrition, and your body's temperature in proper system. It leads to contentment and intelligence. Losing balance can cause ulcers and anger. Kapha is dominantly expressed as water and earth. As such, it is almost the exact opposite of Vata dosha. It is heavy, slow, non-changing, sweet and moist or oily. Kapha governs all structure and lubrication. This is the energy that controls growth in the body. It supplies water to all body parts, moisturizes the skin, and maintains the immune system. It is expressed as love and forgiveness. Lacking in adjustment, it can lead to insecurity and envy. Suman, it is interesting to know that people can be identified by their tendencies to the doshas. Dadi said, whether you go to an allopathic, homeopathic or an Ayurvedic doctor, you must always go to the professional doctor if you are not well. Taking any medicine without professional advice can be dangerous. Let's start the lesson. सुमन वॉज वेरी हैप्पी दैट मॉर्निंग. सुमन उस दिन बहुत खुश थी. भाई क्यों खुश थी आई जानते हैं. शी हैड राइटली रिकॉग्नाइज सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट हर्ब्स दैट हर ग्रैंड मदर वॉन्टेड हर टू ब्रिंग फ्रॉम द बैक यार्ड. ओके देखिए दो तीन वर्ड है. हर्ब्स मतलब जड़ी बूटियाँ, बैक यार्ड मतलब घर का पीछे वाला आंगन. राइट है ठीक. अब हम आगे बढ़ते लेसन में. तो वो इसलिए खुश थी क्योंकि अब उसने कुछ जड़ी बूटियों को पहचानना सीख लिया था और वो जड़ी बूटियाँ जो उसकी दादी माँ ने उसे उसके घर के बैकयार्ड से लाने को कहा था. दादी हैड मेनी लिटिल पैचेस ऑफ द बैकयार्ड वेयर वाइल्ड हर्ब्स वेयर केयर्ड ऑफ. तो दादी ने क्या किया था, बैकयार्ड में बहुत सारे लिटिल पैचेस बना के रखे थे, मतलब छोटी छोटी क्यारियाँ बना के रखी थी जहाँ पे उन्होंने बहुत सारे वाइल्ड हर्ब्स को ग्रो किया था और उनकी केयर करती थी वो. ठीक है. देयर वेयर लाइसोपीडियम, भृंगराज, एलोवेरा. शी लाइक द नेम्स एंड वॉन्टेड टू सी हाउ दादी प्रिपेयर्ड मेडिसिन फ्रॉम द हर्ब्स. तो जो ये जो मेडिसिंस थी उनमें कुछ मेडिसिंस इस प्रकार थी, जैसे कि लाइसोपीडियम बताया, भृंगराज बताया, एलोवेरा बताया. ये सारे बहुत ही कॉमन नेम्स हैं जो आप सुनते हैं. कुछ बालों के लिए अच्छे हैं, कुछ स्किन के लिए अच्छे हैं, कुछ आपके अंदरूनी हेल्थ को या इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाने के लिए अच्छे हैं. Now she liked the names and wanted to see how Dadi prepared medicines from the herbs. और उनको ये नाम बहुत पसंद थे. किसे पसंद थे, सुमन को ये नाम बहुत पसंद थे और वो ये जानना चाहती थी कि दादी जो है वो इन herbs का use करके किस तरीके से medicines को बनाती हैं. Dadi, we eat so many fruits and vegetables, but how do wild plants make medicines when some people say they are poisonous? तो वो सुमन जो है वो अपनी दादी से पूछती है कि दादी हम जो है बहुत सारे फलों और सब्जियों को खाते हैं, लेकिन ये जो वाइल्ड प्लांट्स है ये एज ए मेडिसिन कैसे यूज हो सकते हैं जबकि हम कहते हैं कि ये पॉइजनस होते हैं. तो दादी इस पर रिप्लाई करती हैं, कहती हैं बेटा ऑल प्लांट्स हैव सम स्पेशल क्वालिटीज, सम स्पेशल फीचर्स एंड मेडिकल साइंस ओज द क्योर ऑफ मेनी क्रॉनिकल डिसीजेज टू द प्लांट किंगडम. अब जैसे आप साइंस पढ़ते होंगे तो वहाँ पे आपने देख पढ़ा होगा प्लांट किंगडम एंड एनिमल किंगडम. ठीक है, ये क्या है, अबायोटिक थिंग्स के अंडर आता है.
अबायोटिक थिंग्स कौन होते हैं? जो लिविंग थिंग्स होते हैं. बायोटिक थिंग्स के अंदर आता है ये कौन होते हैं? जो लिविंग थिंग्स होते हैं. यहाँ पे हमने पढ़ा है प्लांट किंगडम एंड एनिमल किंगडम. तो यहाँ पे जो दादी कहती है कि हर प्लांट अपने आप में स्पेसिफिक फीचर रखता है, जो कि मेडिकल साइंस इसका बहुत बड़ा ऋणी है, क्योंकि ये जो है बहुत सारे ऐसे क्रॉनिक डिसीज़ मतलब बहुत भयंकर बीमारियाँ, ठीक है, ऐसी बीमारियों को ठीक करने में हमारी मदद करता है. नेचर ओपन्स इट्सेल्फ टू आयुर्वेदा विद अ क्योर टू केमिकल एंड बायोलॉजिकल इम्बेलेंस. अब जो नेचर है वो क्या करता है, अपने आप को आयुर्वेदा के लिए उसने खोल के रखा है, ताकि जो केमिकल और बायोलॉजिकल इम्बेलेंस हो रहा है उसको क्या कर सके, नेचर की हेल्प के थ्रू क्या कर सके, वो ठीक कर सके. अगेन सुमन पूछती दादी से कि दादी हैव यू स्टडीड ऑल अबाउट आयुर्वेदा. सुमन पूछ रही है कि क्या दादी आपने आयुर्वेद के बारे में सब कुछ पढ़ लिया, एच एंड एवरीथिंग. तो उस पर दादी कहती हैं आई विल हैव टू स्टडी द होल ऑफ आयुर्वेदा ऑल माई लाइफ, आई हैव ओनली लर्न अ लिटिल टिल नाउ. वो कहती हैं अगर मुझे आयुर्वेदा के बारे में सब चीज़ें पढ़नी है ना, तो मुझे जीवन भर पढ़नी पड़ेंगी, और शायद इस जीवन में तो मैं पूरा पढ़ भी नहीं पाऊंगी, राइट. और अभी तक जितना भी मैंने पढ़ा है वो बहुत थोड़ा है, बहुत ही थोड़ा है. Will you tell me something about it? Suman asked curiously. Now Suman is so curious. Now here Suman is very curious. वो बहुत इच्छुक है, वो जिज्ञासु है हम कह सकते हैं, वो जानने के लिए कि अब दादी क्या बताने वाली है, कि उसके बारे में उसे आयुर्वेदा के बारे में और कौन कौन सा ज्ञान मिलने वाला है. There are several systems of medicines in the world. दादी बताना शुरू कर रही है अब कि इस दुनिया में medicines को लेकर के कई systems हैं. These mainly include allopathy, homeopathy and ayurveda. और ये इनमें कौन कौन सी चीज़ें इंक्लूड है? allopathy, homeopathy and ayurveda. allopathy जो है हम रेगुलर बेसिस पे आजकल डे टू डे यूज़ कर रहे हैं, जो डॉक्टर्स के पास जाकर के मेडिसिंस लेते हैं उसे हम allopathy के रूप में देखते हैं. होम्योपैथी में आपने देखा होगा कि कुछ मीठी मीठी गोलियों के साथ कुछ लिक्विड मेडिसिंस डाल के आपको दिया जाता है, तो उसे आप होम्योपैथी उससे समझ सकते हैं. और आयुर्वेदा जो जड़ी बूटियों का रस निकाल करके जो मेडिसिंस बनाई जाती हैं, या अर्क निकाल के उसका मेडिसिंस बनाई जाती हैं, वो आयुर्वेदा के अंतर्गत आता है. Now, allopathy is today the mainstream system of health care and treats the physical system by using tried out medicines. तो वो कहते हैं कि जो एलोपैथी है वो जो है आजकल क्या हो रहा है, मेन स्ट्रीम सिस्टम हो गया है मेडिसिन का. बिल्कुल सही बात है, लोग पहले किसको प्रेफर करते हैं? एलोपैथी को प्रेफर करते हैं. क्यों? क्योंकि ये ऑलरेडी टेस्टेड है. आप जानते हैं जब भी साइंटिस्ट कोई भी मेडिसिन को मार्केट में लाते हैं, उससे पहले उसका उस पर रिसर्च होता है और उसको टेस्ट किया जाता है. उसको टेस्ट जो है ह्यूमन जैसी बॉडी रखने वाले एनिमल्स पर टेस्ट किया जाता है. समटाइम्स ये टेस्ट जो है रैट्स पे किए जाते हैं, समटाइम्स ये मंकीज पे किए जाते हैं, एंड समटाइम्स पे अदर एनिमल्स पे किए जाते हैं, ठीक है. उस पर इनके इफ़ेक्ट्स देखे जाते हैं, और अगर उन पर की बॉडी पर ये इफ़ेक्ट सही होते हैं उसके बाद ही ये जो मेडिसिंस हैं उनको मार्केट में लॉन्च किया जाता है, ताकि ह्यूमन बींग इसको क्या कर सके, यूज़ कर सके. ओके, हम आगे बढ़ते हैं. Homeopathy is based on the doctrine of the like cures like, whereby a substance that causes the symptom of a disease in healthy people will cure similar symptoms in sick people. तो अब ये बात हुई एलोपैथी की. जो होम्योपैथी जो वर्क करता है, डॉक्टराइन मतलब प्रिंसिपल्स पे काम करता है, और वो डिफरेंट प्रिंसिपल्स पे काम करता है. ये किसी को क्योर भी कर सकता है और किसी को नहीं भी कर सकता. देखिए, सबकी बॉडी कि जो नेचर है वो डिफरेंट है, कहने का मतलब इतना ही है. हर किसी की तासीर अलग है, हर किसी का बॉडी का नेचर एंड उसका बिहेवियर अलग है. तो कुछ मेडिसिंस जो हैं वो हमको सूट कर सकती हैं, हमको बहुत बेनिफिट कर सकती हैं, लेकिन उनकी कुछ मेडिसिंस जो हैं वो क्या करती हैं, सिक पीपल को उतनी मेडिसिन हेल्प नहीं कर पाती हैं. तो जो होम्योपैथी में ये बताना चाह रही हैं कि ये जो डॉक्टराइन या प्रिंसिपल्स पे बेस्ड है, और इस वजह से क्या हो रहा है, ये कुछ डिजीज़ों से या कुछ डिसीज से पीपल को हेल्दी बनाती है, लेकिन कुछ सिक पीपल को उतना हेल्प नहीं कर पाती है, ठीक है.
अब आयुर्वेदा इज द एंशिएंट इंडियन सिस्टम ऑफ नेचुरल एंड होलिस्टिक मेडिसिन. तो जो आयुर्वेदा है, अब उसके बारे में चर्चा हो रही, डिस्कशन हो रहा है कि जो आयुर्वेदा है वो क्या है. वो एंशिएंट इंडिया मतलब बहुत पुराने भारत का क्या है, एक नेचुरल मेडिसिन देने का तरीका है. व्हेन ट्रांसलेटेड फ्रॉम संस्कृत, आयुर्वेदा मींस द साइंस ऑफ लाइफ. और जब इसको संस्कृत में ट्रांसलेट किया जाता है तो आयुर्वेदा का मतलब होता है साइंस ऑफ लाइफ, यानी जीवन का विज्ञान. द संस्कृत रूट आयुर्स मीन्स लॉन्गेविटी और लाइफ. और जो संस्कृत के रूट्स हैं, जहाँ आयुर का मीनिंग होता है लॉन्गेविटी, यानी लाइफ भी हम कह सकते हैं. आगे बोलते हैं कि एंड वेदास मीन्स साइंस. और वेदा का मतलब साइंस है, जैसे कि मैंने आपको इस चैप्टर के शुरू में ही बताया है. व्हाइल एलोपैथिक मेडिसिन टेंड्स टू फोकस ऑन द मैनेजमेंट ऑफ डिसीजेस, आयुर्वेदा प्रोवाइड्स अस विद द नॉलेज ऑफ हाउ टू प्रिवेंट डिसीजेस एंड हाउ टू एलिमिनेट इट्स रूट कॉज इफ इट डज ऑकर. तो यहाँ पे बात हो रही है, जो एलोपैथी है वो मेडिसिन जो है टेंड करती है, मतलब वो डायग्नोस करती है और किस तरीके से उन डिसीजेस को मैनेज किया जाए इस पर वर्क करती है. और जहाँ की ये दादी समझा रही हैं कि जो होम्योपैथी है, सॉरी जो आयुर्वेदा है, वो क्या टेंड करता है, वो उस नॉलेज पे टेंड करता है कि उस डिसीज के रूट कॉज को फाइंड आउट किया जाए, है ना, मतलब कि उसका कारण क्या है और उसको क्या किया जाए, फिर उसको एलिमिनेट करके पूरी तरीके से एक ह्यूमन बींग को हेल्दी बनाया जाए. इस पे आयुर्वेदा इस प्रिंसिपल पे वर्क करता है. नाउ अगेन सुमन जो है वो अगेन क्वेश्चन करती है कि हाउ ओल्ड इज दिस साइंस. सुमन लुक्ड इनटू दादीज रिंकल्ड फेस. दादी के रिंकल्ड मतलब झुर्रियों वाले फेस पर देख करके सुमन पूछती है कि दादी ये जो साइंस है ये कितने साल पुराना है. सो वो कहती है क्वाइट ओल्ड, कुछ साल पुराना. द नॉलेज ऑफ आयुर्वेदा वॉज पास्ड ऑन ओरली फॉर थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स थ्रू अ लीनेज ऑफ सेजेस इन इंडिया अंटिल इट वॉज कोलेटेड इन टू अ टेक्स्ट. से दादी स्माइलिंग, क्वाइट ओल्ड बोलते हुए थोड़ा मुस्कुरा देती हैं, क्योंकि उनके कहने का मतलब था ये काफ़ी पुराना है. आगे वो एक्सप्लेन करती हैं कि द नॉलेज ऑफ आयुर्वेदा, जो आयुर्वेदा का जो ज्ञान है, ये ओरली मतलब मौखिक रूप से पास ऑन किया जा रहा है हजारों वर्षों से. साधुओं ने अपने अपने जो पिलग्रिमेज से, मतलब जो उनको फॉलोअर्स थे उनके, उनको क्या किया है, अपना ज्ञान पास ऑन किया है. तो दादी कहती हैं कि ये जो ज्ञान है बहुत साल पुराना है और ये जो है ओरली अपने जो सेजेस है उन्होंने अपने जो पिलग्रिमेज से या उनके फॉलोअर्स थे, पिलग्रिम्स से एक्चुअली, उनको क्या किया है, फॉलोअर्स को ओरली ट्रांसफर किया, ज्ञान दिया है. The oldest known texts on Ayurveda are the Charak Sanhita, Sushruta Sanhita and the Ashtanga Hridaya. तो ये भी कहती हैं कि जो सबसे पुराने टेक्स्ट मटेरियल्स हैं, जो लिखित अपने पास टेक्स्ट अवेलेबल हैं आयुर्वेदा पर, वो चरक संहिता है, श्रुता संहिता है, सुश्रुता संहिता है और साथ ही अष्टांग हृदया है. These texts detail the effect that the five elements found in the cosmic system, earth, water, air, fire, space have on our individual system and expound on the importance of keeping these elements based for a healthy and happy life. तो वो कहती हैं कि इन टेक्स्ट के अनुसार ये कहते हैं कि हमारे शरीर में, जो हमारे शरीर के कॉस्मिक सिस्टम में पांच तत्व पाए जाते हैं, कौन कौन से, अर्थ, वाटर, एयर, फायर, स्पेस, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं. आप लोगों ने, अगर आपको याद होगा, बचपन में एक सीरियल आता था शक्तिमान, शक्तिमान, वो गोल गोल करके घूमता था, उसमें अक्सर उन पांच एलिमेंट्स को वहाँ से हम लोगों ने बचपन में देखा है. आई होप आप लोगों ने भी उस सीरियल को देखा होगा और वहाँ से जाना होगा, या एक बार वहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा. लेकिन ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारी बॉडी में या हमारी बॉडी के पास कॉस्मिक, सॉरी, हमारे बॉडी के कॉस्मिक सिस्टम में पांच ये एलिमेंट हैं, ये वर्क करते हैं, दैट इज अर्थ, वाटर, एयर, फायर एंड स्पेस. और ये जो है इंडिविजुअल सिस्टम को कंट्रोल करते हैं. तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है, इन सारे एलिमेंट्स को क्या करना है,
प्रॉपर बैलेंस में रखना है, क्योंकि ये अगर सारे एलिमेंट्स बैलेंस्ड रहेंगे तभी एक पर्सन हेल्दी और हैप्पी लाइफ को आगे कंटिन्यू कर सकता है। आयुर्वेदा प्लेसेस ग्रेट इम्पोर्टेंस ऑन वंस पथ्य और लाइफस्टाइल, ईटिंग हैबिट्स एंड डेली रूटीन। तो आयुर्वेदा जो है किसी भी व्यक्ति के या किसी भी पर्सन के लाइफ में एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है पथ्य के रूप में या उसके लाइफस्टाइल के रूप में। नाउ व्हाट इज़ पथ्य और लाइफस्टाइल? योर ईटिंग हैबिट्स, योर डेली रूटीन, इट इंक्लूड्स योर लाइफस्टाइल, राइट? जैसे कि आपको आपके घर पे भी कहते होंगे अगर कफ एंड कोल्ड हुआ है, सर्दी खांसी हुई है, तो आप खट्टी चीज़ें मत खाइए, अचार मत खाइए, ठंडी चीज़ें मत खाइए। तो दीज ऑल आर पथ्य, है ना, दीज ऑल शुड बी इंक्लूडेड इन योर लाइफस्टाइल, ठीक है। अगर आपको लू लग गई गर्मियों में तो क्या कहा जाता है कि प्याज को रगड़ लीजिए, है ना, उस समय प्याज का सेवन ज़्यादा करिए। तो दीज थिंग्स शुड बी इंक्लूड इन योर लाइफस्टाइल अकॉर्डिंग टू द वेदर, अकॉर्डिंग टू द सराउंडिंग यू आर हैविंग, और अकॉर्डिंग टू द वेदर इन विच यू आर प्रेजेंट देयर, ठीक है। सो आयुर्वेदा ऑल्सो प्रोवाइड गाइडेंस ऑन हाउ टू एडजस्ट अवर लाइफ स्टाइल बेस्ड ऑन द चेंज ऑफ सीजन्स। यही जो मैंने आपको बताया, सेम यही चीज़ इस लाइन में कही जा रही है। अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा ईच पर्सन विल बी इन्फ्लुएंस्ड बाई सर्टेन एलिमेंट्स मोर देन अदर्स। दिस इज बिकॉज देयर प्रकृति और नेचुरल कॉन्स्टिट्यूशन। आयुर्वेदा कैटेगराइज द डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूशन इंटू थ्री डिफरेंट दोषास। तो यहाँ पे आगे दादी बताती हैं कि जो आयुर्वेद है हर पर्सन को अलग तरीके से इन्फ्लुएंस करती, जो एलिमेंट्स हैं उनके हर तरीके से इन्फ्लुएंस होती हैं, क्योंकि हर किसी की जो प्रकृति है यानी हर किसी का जो नेचर है दैट इज़ टोटली डिफरेंट। आप देखेंगे किसी को बहुत ठंड लगती है, किसी को कम ठंड लगती है। जस्ट लाइक फॉर इन रेनी सीजन या जब हल्की ठंड शुरू होती है तो बहुत लोग जल्दी बीमार पड़ जाते हैं, क्योंकि उनकी तासीर ठंडी है, राइट, उनकी प्रकृति ठंडी, उनको ठंड जल्द पकड़ती है। कुछ लोगों को इतनी गर्मी होती है कि एसी भी चल रही है तो भी उनको रिलैक्स फील नहीं हो रहा है ना। तो उनकी प्रकृति क्या है, थोड़ी गर्म है, उग्र प्रकृति है उनकी। तो इट ऑल डिपेंड्स ऑन देयर प्रकृति, है ना। यस, अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा ईच वन ऑफ अस हैज़ अ यूनिक मिक्स ऑफ थ्री माइंड बॉडी प्रिंसिपल्स विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर अवर यूनिक फिजिकल, मेंटल एंड इमोशनल कैरेक्टरिस्टिक्स। आगे दादी बताती हैं कि आयुर्वेदा को तीन भागों में कैटेगराइज किया गया है, एंड ऑफकोर्स ये जो कैटेगराइजेशन होता है वो तीन चीज़ों के मिक्स होने पे या मिश्रण पे डिपेंड करता है। पहला है आपके फिजिकल हेल्थ पर, दूसरा आपके मेंटल हेल्थ पर, और तीसरा है आपके इमोशनल हेल्थ पे। इन तीनों चीज़ों को हम देखें तो इन चीज़ों के मिक्सचर पर ही हम कह सकते हैं कि ये प्रिंसिपल्स जो हैं, तीन प्रिंसिपल्स जिनके बारे में हम डिस्कशन करने जा रहे हैं, ये इन पे डिपेंड करती है, उनको कैरेक्टरिस्टिक्स को समझाती हैं, राइट। These doshas are governing principles of intelligence that literally govern everything in the universe, and therefore each one of us, including you. तो ये कहती हैं कि ये जो तीन दोषा हैं ये गवर्निंग प्रिंसिपल ऑफ इंटेलिजेंस है, और ये पूरे यूनिवर्स पर गवर्न करती हैं, इंक्लूडिंग मुझे और तुम्हें, इंक्लूडिंग तुम्हें और मुझे, ठीक है। दादी, what kind of doshas are they? Wrong things, सुमन tried to confirm. अभी सुमन दोषा वर्ड से कन्फ्यूज़ हो गई है, पूछती दादी ये दोषास क्या हैं, क्या ये गलत चीज़ें हैं? द थ्री दोषास आर नॉन एज वता, पिता एंड कफा, राइट। तो अंडरस्टैंड दीज थ्री दोषास एंड हाउ टू इन्फ्लुएंस देम, एंड यू लिटरली होल्ड द रिंस ऑफ लाइफ इन योर हैंड। तो वो कहती हैं अगर तुम इन दोषों पे कंट्रोल कर लोगी तो तुम अपनी लाइफ को अपने हाथ में रख लोगी, मतलब आप एक बहुत अच्छा हेल्दी जीवन आगे कंटिन्यू करोगी। एज द दोषा गवर्न एवरीथिंग, इफ यू नो हाउ टू बैलेंस देम यू कैन एलिमिनेट इल हेल्थ, क्रिएट परफेक्ट बैलेंस एंड देयरफॉर इन्जॉय आइडियल हेल्थ। वो आगे कहती हैं जैसे कि तुम जानती हो कि ये जो दोषा है गवर्न करते हैं एवरीथिंग पे, मतलब रूल करते हैं एवरीथिंग पे, सभी चीज़ों पर। तो अगर तुम इन पर बैलेंस बना लोगी तो तुम एलिमिनेट क्या कर लोगी, अपने बुरी हेल्थ को एलिमिनेट कर लोगी अपनी लाइफ से, एक
अपने लाइफ को परफेक्ट बैलेंस दोगी और आइडियल हेल्थ को इंजॉय करोगी विदाउट एनी नीड फॉर एन एक्सटर्नल एक्सपर्ट डॉक्टर गुरु और एनीवन और एनीथिंग आउटसाइड योर ओन सेल्फ। वो कहती हैं कि बिना किसी गुरु के, बिना किसी के एक्सटर्नल एक्सपर्ट के, बिना किसी डॉक्टर के आप ये खुद कर सकती हो। According to Ayurveda, everything consists of different proportions of five fundamental elements: space, air, fire, water and earth. अभी भी वो सेम चीज़ बता रहे हैं कि आयुर्वेदा के अनुसार जो है ये सारी चीज़ों में पांच जो मुख्य चीज़ें हैं वो पांच मुख्य चीज़ों में विभक्त किया जाता है, इसको डिवाइड किया जाता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था वो पांच चीज़ें आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई जा रही हैं। वता वता इज एक्सप्रेस्ड एज स्पेस एंड फायर एंड इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल कम्युनिकेशन एंड मूवमेंट। तो जो वता है थर्ड वर्ड है इस जो है इट इज यूज टू ब्लो और टू मूव लाइक विंड। ठीक है, तो ये एक्सप्रेस होता है स्पेस एंड फायर के लिए और ये रिस्पॉन्सिबल होता है एवरी कम्युनिकेशन एंड मूवमेंट के लिए। इट्स क्वालिटीज आर लाइट ड्राई चेंजेबल क्विक कोल्ड एंड सॉफ्टर। जिसकी क्वालिटीज़ हैं वो कुछ इस तरीके से हैं कि ये हल्की होती हैं, सूखी सी होती हैं, हमेशा निरंतर चेंजेस आते रहते हैं, क्विक मतलब जल्दी होती है, कोल्ड हो जाता है लाइक द विंड हवा की तरह होती है, राइट। एंड वता दोषा द स्पेस एंड एयर एनर्जी दैट कंट्रोल्स बॉडीली फंक्शन एसोसिएटेड विथ मोशन इंक्लूडिंग ब्लड सर्कुलेशन ब्रीदिंग ब्लिंकिंग एंड योर हार्ट बीट। तो जो वत दोषा है या वता दोषा है जो कि स्पेस एंड एयर से क्या है एसोसिएटेड है, तो ये हमारे बॉडीज के किन किन फंक्शन को अफेक्ट करती है। सबसे पहले हमारे बॉडी में जो मूवमेंट्स होते हैं उनको, हमारे बॉडी के मोशंस को, ब्लड सर्कुलेशन को, ब्लड सर्कुलेशन मतलब बॉडी में जो खून चल रहा है उसको, हमारी ब्रीदिंग को, किस तरीके से हम एक्सहेल इनहेल करते हैं उसको, हमारी ब्लिंकिंग को, ब्लिंकिंग मतलब दिस, और उसके बाद हमारे हार्ट बीट को, सब चीज़ों को ये कंट्रोल करती है। इफ केप्ट इन बैलेंस, इफ लीड्स इन बैलेंस, इट लीड्स टू क्रिएटिविटी एंड वाइटलिटी। व्हेन आउट ऑफ बैलेंस इट प्रोड्यूसेस फियर एंड एंजाइटी। अगर सारी चीज़ें नॉर्मल हैं तो हम इस दोष के कारण क्या कर सकते हैं, क्रिएटिव हो सकते हैं और वाइटल मतलब डिफरेंट वे में सोच सकते हैं, अलग अलग वे पे काम कर सकते हैं। लेकिन अगर ये दोषा आउट ऑफ कंट्रोल है या इन पर हमारा कंट्रोल नहीं है तो ये हमें एंजाइटी देगा, फियर देगा, स्ट्रेस देगा, ये सारी चीज़ें ये दोषा हमें देता है, राइट। बट दादी हाउ इज़ एयर वाटर फायर और अर्थ फेल्ट इन अवर बॉडी। सुमन लुक्ड कन्फ्यूज। अब सुमन कन्फ्यूज है कि हमारी बॉडी में ये पाँचों तत्व कैसे दिखाई देते हैं। तो वो बताती हैं कि लिसन केयरफुली, पिता इज सीन एज फायर एंड अ लिटिल बिट ऑफ वाटर। जो पित्त हम सेकेंड दोष की बात कर रहे हैं उस वो किन दो चीज़ों से मिलके बनी है, फायर एंड वाटर से। पिता गवर्न्स ऑल एनर्जी एंड ट्रांसफॉर्मेशन। पिता किसको गवर्न करता है, एनर्जी को एंड किसको, ट्रांसफॉर्मेशन को, इन अवर बॉडीज एंड द यूनिवर्स। कहाँ कहाँ पर, हमारे बॉडी में भी और यूनिवर्स में भी। इट्स क्वालिटीज आर लाइक फायर हॉट इंटेंस शार्प डायनेमिक सॉर एसिडिक रिलेटेड टू द कलर। दिस इज द एनर्जी दैट कंट्रोल्स द बॉडी मेटाबॉलिक सिस्टम। ये जो एनर्जी है वो कंट्रोल करती है बॉडी की मेटाबॉलिक सिस्टम को कंट्रोल करती है, इंक्लूडिंग आपका डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिशन एंड योर बॉडी टेम्परेचर। इन प्रॉपर सिस्टम इट लीड्स टू कंटेमिनेट एंड इंटेलिजेंस। यहाँ पे बात हो रही है कि ये जो पिता है ये अर्थ एंड वाटर से रिलेट करता है, ये जो है आपके सारी तरह के एनर्जीज को कंट्रोल करता है और उसके ट्रांसफॉर्मेशंस को भी कंट्रोल करता है। अगर आपकी बॉडी इन एनर्जीज को कंट्रोल कर लेती है तो आपका मेटाबॉलिक सिस्टम सही रहेगा, मतलब इम्यून सिस्टम सही रहेगा, आपका डाइजेशन सिस्टम सही रहेगा, आपका न्यूट्रिशन का एब्जॉर्प्शन सिस्टम सही रहेगा, आपका बॉडी टेम्परेचर सब कुछ सही रहेगा। लेकिन अगर इस पर हम बैलेंस लूज करते हैं तो इट कैन कॉज अल्सर एंड एंगर। अल्सर्स होने की भी समस्याएं हो सकती हैं और साथ ही साथ हमारे शरीर में या हमारे दिमाग में गुस्सा बहुत बढ़ जाएगा। फिर बात आती है कफा जो कि थर्ड दोष है, इज डोमिनेंटली एक्सप्रेस एज वाटर एंड अर्थ। ठीक है, अब ये बचे हुए वाटर एंड अर्थ पे डोमिनेंटली एक्सप्रेस किया जाता है।
as such it is almost the exact opposite of vata dosha. ये बिल्कुल vata dosha के विपरीत है. It is heavy, slow, non-changing, sweet and moist. इसकी प्रकृति कुछ इस तरीके की होती है कि ये भारी होता है, धीमा होता है और अपरिवर्तनीय होता है और मीठा सा थोड़ा सा मॉइस्चर लिए होता है. जैसे कि आपने कफ़ा महसूस किया होगा, जब आपको कोल्ड एंड कफ हो जाता है तो उसमें आपने जो जिस तरीका का अंदर मटेरियल या चिपचिपा सा लिक्विड एक महसूस किया होगा, एट द टाइम यू आर सफरिंग फ्रॉम कोल्ड एंड कफ, उस समय आपने महसूस किया होगा. कफ़ा गवर्न्स ऑल द स्ट्रक्चर एंड ल्यूब्रिकेशन. ल्यूब्रिकेशन मतलब एक एलिमेंट होता है जो लिक्विड होता है, जो ल्यूब्रिकेट होता है, जो घर्षण करने में मदद करता है. दिस इज़ द एनर्जी दैट कंट्रोल्स ग्रोथ इन द बॉडी. और ये जो है आपके बॉडी में ग्रोथ को कंट्रोल करती है. अब देखो, हम छोटे होते हैं पहले, ठीक है, छोटे से बच्चे होते हैं, उसके बाद बढ़ते जाते हैं, हमारी बॉडी बढ़ रही, मतलब हमारे जॉइंट्स भी हो रहे हैं. अब इन जॉइंट्स में वर्क कैसे हो रहा है, ये बॉडी का ये पार्ट कैसे हिल रहा है, क्योंकि यहाँ कोई ना कोई लुब्रिकेंट पार्ट है, ठीक है. ये ऊपर नीचे कैसे हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे भी कोई ना कोई लुब्रिकेंट पार्ट है. या बोन इस तरीके से फिक्स हैं कि ये क्या हो पा रहे हैं, हिल पा रहे, ठीक है. तो यही सब काम होता है वत्ता का, राइट. This is the energy that controls growth in the body. It supplies water to all body parts, moisturizes the skin and maintains the immune system. बिल्कुल सही बात है. कफा दोषा जो होता है वो क्या करता है, हमारे पूरी बॉडी में वाटर का सप्लाई प्रॉपरली करता है. आपको पता है हाइड्रेट रहना कितना ज़रूरी है, नॉट ओनली फॉर द स्किन पर्पज बट ऑल्सो आपकी बॉडी के लिए भी. आपकी बॉडी में वाटर की प्रॉपर क्वांटिटी होना बहुत ज़रूरी है, राइट, ताकि स्किन भी मॉइस्चराइज हो सके, आपका इम्यून भी मेंटेन रह सके और साथ ही इट इज़ एक्सप्रेस एज लव एंड फॉगिनेस. और ये क्या एक अदर क्वालिटी देता है, प्यार और माफ़ी की क्वालिटी को देता है, अगर ये ठीक है तो. लैकिन इन एडजस्टमेंट इट कैन लीड टू इनसिक्योरिटी एंड एनवी. अगर कफा में किसी भी तरह का दोष उत्पन्न होता है या उसको हम कंट्रोल नहीं कर पाते हैं तो प्यार और दया या किसी को माफ़ करने की जो भावना है वो हट जाती है. तब आती इनसिक्योरिटी की भावना, द्वेष की भावना, जलन की भावना, ये सारी भावनाएं हमें क्या हो जाती हैं, आने लग जाती हैं. आइए आगे देखते हैं लेसन में और क्या है. सुमन, इट इज़ इंटरेस्टिंग टू नो दैट पीपल कैन बी आइडेंटिफाइड बाय देयर टेंडेंसीज टू द दोषाज. दादी सेट, वेदर यू गो टू एलोपैथी, होम्योपैथी और एनी आयुर्वेदिक डॉक्टर, यू मस्ट ऑलवेज गो टू द प्रोफेशनल्स डॉक्टर. इफ़ यू आर नॉट वेल, टेकिंग एनी मेडिसिन विदाउट प्रोफेशनल एडवाइस कैन बी डेंजरस. एंड में दादी केवल इतना ही कहती हैं कि बेटा, ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि लोगों को आप उनकी टेंडेंसीज या नेचर के हिसाब से जाने. आप कभी भी बीमार पड़ते हैं, आप किसी भी मेडिसिन की स्ट्रीम में जाइए, वेदर इट इज़ एलोपैथी, वेदर इट इज़ होम्योपैथी, वेदर इट इज़ आयुर्वेदा, राइट, बट यू मस्ट ऑलवेज गो टू द प्रोफेशनल्स. और कभी भी इन प्रोफेशनल्स के गाइडलाइंस के बिना या गाइडेंस के बिना हमें मेडिसिन नहीं लेनी है, क्योंकि ये आगे हमको हमारे लिए डेंजरस हो सकते हैं. सो इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड द एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस लेसन. चलिए लेट्स मूव टूवर्ड्स द मीनिंग ऑफ दिस फ्यू वर्ड्स. डॉक्टराइन, डॉक्टराइन का मीनिंग होता है अ सेट ऑफ प्रिंसिपल्स और बिलीव्स. एलिमिनेट का मीनिंग होता है टू रिमूव कंप्लीटली. कॉस्मिक सिस्टम का मतलब होता है बिलोंगिंग और रिलेटेड टू द यूनिवर्स. डोमिनेटेड का मतलब होता है टू बी द मोस्ट पावरफुल और इम्पॉर्टेंट. स्टेडीनेस होता है नॉट लाइकली टू चेंज क्विकली. टेंडेंसी का मतलब होता है एन अनप्लेजेंट हैबिट और एक्शन दैट कीप्स एन ऑकरिंग. सो नाउ मूविंग टूवर्ड्स द कॉम्प्रिहेंशन सेक्शन, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन की तरफ जाते हैं. पहला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से है. What was the task given to Suman by her दादी? तो जैसे कि आप जानते हैं to bring some herbs from the backyard. कि आप आंगन में जाइए और वहाँ से कुछ herbs को लेके आइए. Why did दादी need the herbs? दादी को herbs क्यों चाहिए था? To prepare medicine. ठीक है, अब उसके बाद है कि list the various system of medicines prevalent in the world. तो जैसे कि आप जानते हैं तीन system है. पहला है allopathy, फिर homeopathy and then Ayurveda. How are three systems of medicine different from one another?
आइए इस पर देखते हैं, थोड़ा लंबा आंसर है, समझने की कोशिश करते हैं. एज यू ऑल नो, एलोपैथी डील्स विद द ट्रीटिंग ऑफ द फिजिकल सिस्टम बाय यूजिंग ट्राइड आउट मेडिसिन. जैसे मैंने आपको बताया था कि एलोपैथी हमेशा उन मेडिसिन को यूज करती है जो किसी और पर ट्राई किया जा चुका है, मतलब फ्रूटफुल रहा है तभी ह्यूमन बींग पे आएगा. ठीक है, होम्योपैथी इज बेस्ड ऑन द डॉक्टराइन ऑफ लाइक कर्स लाइक वायर बाय अ सब्सटेंस दैट कॉज द सिम्टम ऑफ अ डिसीज इज हेल्दी पीपल विल क्योर सिमिलरली सिम्टम इन सिक पीपल. तो ऐसी बात है कि जैसे होम्योपैथी में मैंने पहले भी बताया था कि होम्योपैथी किस डॉक्टराइन पे बेस्ड है, कि लाइक कर्स लाइक पे, मतलब कई बार ऐसा होता है कि कुछ चीज़ें जो हैं एक हेल्दी व्यक्ति के लिए सही होती है लेकिन एक सिक पीपल के लिए सही नहीं होती. इसका अपोजिट भी हो सकता है कि ये कभी कभी क्या होती है, ये एक्चुअली प्रकृति पे डिपेंड करती है कि आपका नेचर कैसा है, आपकी बॉडी किस चीज़ को एडॉप्ट करेगी, किस एलिमेंट को अच्छा एब्जॉर्ब करेगी, उस बेसिस पे ये उस प्रिंसिपल पे मेडिसिन काम करती हैं हम कह सकते हैं. एंड आयुर्वेदा इज द एंशंट इंडियन सिस्टम ऑफ नेचुरल एंड होलिस्टिक मेडिसिन. जैसे कि मैंने आपको बताया था, आयुर्वेदा प्रोवाइड्स अस विद द नॉलेज ऑफ हाउ टू प्रिवेंट डिसीज एंड हाउ टू एलिमिनेट इट रूट कॉज इफ इट डस ऑकर. तो आयुर्वेदा वेदा जो है फोकस करता है कि किस तरीके से डिसीजेस के रूट कॉज को फाइंड आउट किया जाए और किस तरीके से उनको एलिमिनेट करके पूरी तरीके से एक हेल्दी लाइफ एक पेशेंट को दी जाए. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट आर द बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ आयुर्वेदा. सो देयर आर थ्री बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ आयुर्वेदा, दैट इज वता, पिता एंड कफा. नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इफेक्ट्स डू द फाइव बेसिक एलिमेंट्स इन द यूनिवर्स हैव ऑन अस. तो क्वेश्चन का मीनिंग ये है कि जो फाइव बेसिक एलिमेंट्स हैं इनका हमारे यूनिवर्स पर क्या प्रभाव पड़ता है. तो फाइव बेसिक एलिमेंट्स इन द यूनिवर्स आर अर्थ, वाटर, एयर, फायर एंड स्पेस, जैसे कि मैंने डिस्कस किया है. अब इसका हम पर क्या प्रभाव है. तो स्पेस एंड एयर इज रिलेटेड टू वता एंड इट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल काइंड ऑफ कम्युनिकेशन एंड मूवमेंट. जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि स्पेस और एयर जो है वो किससे रिलेट करता है, वता से. और हमारे बॉडी में जितने भी तरह के मूवमेंट्स हैं, चाहे वो ब्लड सर्कुलेशन से रिलेटेड हो या हमारी मूवमेंट से रिलेटेड हो, वता के कारण रिस्पॉन्सिबल है. ठीक है, पिता इज रिलेटेड टू फायर एंड लिटिल बिट ऑफ वाटर एंड इट गवर्न्स ऑल एनर्जी एंड ट्रांसफॉर्मेशन इन अवर बॉडीज एंड द यूनिवर्स. And like the same, kapha is dominantly expressed as water and earth. It governs all the structure and lubricant. जैसे मैंने बताया कि body हम move करते हैं, ये किस वजह से हो रही है, lubrication की वजह से. So ये किसका काम है, किस वजह से हो रहा है, किस basic element के कारण हो रहा है, kapha की वजह से हो रहा है. What other three energies या doshas list करना है, तो जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जो तीन doshas हैं वो क्या क्या हैं, वता, पिता एंड कफा, ये जो है तीन दोषास हैं. अगर हम इसको देखें तो जैसे कि मैंने पहले के आंसर में बताया था, वो सेम आंसर इससे रिलेट करेगा कि वता जो है अगेन स्पेस एंड एयर से रिलेट करता है, ये पूरी तरीके से कम्युनिकेशन एंड मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है. और ये बॉडी के दूसरे फंक्शंस को भी रिलेट करता है, जस्ट लाइक मोशन, ब्लड सर्कुलेशन, ब्रीदिंग, ब्लिंकिंग ऑफ आइज एंड हार्ट बीट. उसी तरीके से जो कफा है या सॉरी जो पिता है वो रिलेट करता है थोड़ा फायर को और थोड़ा सा उसमें वाटर का भी अंश होता है. और ये एनर्जी जो है वो हमारी बॉडी से यूनिवर्स में ट्रांसफॉर्म भी होती है. और सबसे बड़ी बात, ये जो एनर्जी है वो हमारे बॉडी के मेटाबॉलिक सिस्टम को, डाइजेशन सिस्टम को, एब्जॉर्प्शन सिस्टम को, ये सारी चीज़ों को कंट्रोल करती है, इंक्लूडिंग आवर बॉडी टेम्परेचर. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, जो कफा है ये जो होता है वो इस तरह की एनर्जी है जो कि कंटेन करती है अर्थ एंड वाटर को. ठीक है, ये स्टेडी होती है, स्लो होती है, हैवी होती है, इस तरह के मोशंस रखती हैं. और साथ ही साथ ये एक हमारे बॉडी पार्ट्स की उन चीज़ों को इफेक्ट करती है, जैसे कि स्किन को मॉइस्चराइज करना, मेंटेन करना इम्यून सिस्टम को. और ये जो है हमेशा किस तरह की क्वालिटीज़ हमें लाती हैं, लव एंड फॉरगिवनेस की क्वालिटीज़ को लाती हैं. तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन के आंसर को समझ सकते हैं.
आइए अब वोकैबुलरी सेक्शन पे चलते हैं. वोकैबुलरी सेक्शन में अगर हम देखें तो रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस केयरफुली एंड टिक द करेक्ट मीनिंग्स ऑफ द अंडरलाइन वर्ड. आपकी बुक में जो करेक्ट मीनिंग ऑफ द अंडरलाइन वर्ड है उसको आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है. लेकिन यहाँ पे आपको बुक में तो शायद अंडरलाइन नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बता दे रही हूँ. फर्स्ट क्वेश्चन जैसे कि आपका दिया है, व्हाट आर पीपल आर वेरी इजी टू रिकॉग्नाइज. रिकॉग्नाइज को आइडेंटिफाई करिए, और यहाँ पे चार ऑप्शन है, मिक्सअप, आइडेंटिफाई, टू बी फ्रेंडली विथ एंड सोशलाइज. तो यहाँ पे रिकॉग्नाइज जो रिलेट करता है वो है आइडेंटिफाई से. उसके बाद कफा पीपल आर इजी गोइंग एंड रिलैक्स्ड. रिलैक्स्ड के लिए हम काम का यूज़ करेंगे. हालांकि आपको यहाँ चार ऑप्शन जो दिख रहे हैं वो है काम, सोशल, ओपन माइंडेड, टॉकेटिव. तो काम पे टिक करेंगे. पिता पीपल आर वेरी एनर्जेटिक एंड ऑर्गेनाइज, वार्म एंड फ्रेंडली. तो यहाँ पे ऑर्गेनाइज को अंडरलाइन करना है, और यहाँ ऑर्गेनाइज का मीनिंग मतलब होता है वेल प्लान्ड, ठीक है. हालांकि आपको ऑप्शंस दिए हैं वेल प्लान्ड, सिंसियर, ऑनेस्ट एंड लाइवली, तो आपको वेल प्लान्ड को टिक करना है. यूजुअली वन दोषा और टू आर डोमिनेंट इन ए पर्सन. डोमिनेंट यहाँ पे वर्ड को अंडरलाइन कर लीजिएगा अपनी बुक में. यहाँ आपको चार एलिमेंट या चार ऑप्शन दिए गए हैं, फेमस, पावरफुल, एक्सेप्शनल एंड सिग्निफिकेंट. तो पावरफुल होगा, मतलब डोमिनेंट को रिलेट करेंगे पावरफुल से. अब फिल इन द मिसिंग वर्ड्स, मिसिंग लेटर्स टू फॉर्म द करेक्ट स्पेलिंग ऑफ द वर्ड्स. तो यहाँ पे फर्स्ट आप देख रहे हैं जो ब्लैंक स्पेसेस को फिल करना है, आप क्लियरली देख सकते हैं. इसमें आयुर्वेदा की स्पेलिंग फिल कर लेते हैं. आइए हम लोग ए वाई यू आर वी ई डी ए, आयुर्वेदा. नेक्स्ट वर्ड है डोमिनेंट, डी ओ एम आई एन ए एन टी. थर्ड वर्ड है रिकॉग्नाइज, आर ई सी ओ एन आई जेड ई. नेक्स्ट है बैलेंस, बी ए एल ए एन सी ई. फिर है मिक्सचर, एम आई एक्स टी यू आर ई. देन इट इज कॉन्फिडेंट, सी ओ एन एफ आई डी ई एन टी. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जिसमें आपको ऑड वन आउट पे सर्कल करना है. आप देख रहे हैं फर्स्ट क्वेश्चन में आयुर्वेदा, होम्योपैथी, एलोपैथी, ये तीनों जो स्ट्रीम मेडिसिन के हैं, लेकिन मेडिसिन अलग से रिलेट कर रहा है, तो मेडिसिन पे एक सर्कल डालेंगे हम. उसी तरह सेकेंड क्वेश्चन में हम देखते हैं हेल्थ, पर्सनैलिटी, डाइट, न्यूट्रिशन, ठीक है. तो हेल्थ से सारी चीज़ें रिलेट करती हैं, हेल्थ से डाइट है, डाइट से न्यूट्रिशन, लेकिन पर्सनैलिटी इज ओवरऑल डिफरेंट फ्रॉम द अदर थिंग्स. तो पर्सनैलिटी पे हम सर्कल करेंगे. फिर बात है कि ऑर्गेनाइज्ड, एफिशिएंट, टाइडी, वेल ऑर्डर्ड. तो ऑर्गेनाइज्ड, टाइडी और वेल ऑर्डर्ड एक जैसे हैं, लेकिन एफिशिएंट इज टोटली डिफरेंट. तो एफिशिएंट पे हम एक सर्कल करेंगे. फिर बात आती है एनर्जेटिक, एंथुसियास्टिक, टायर्ड, रिफ्रेशिंग. तीनों का मतलब एक है, बट जो टायर्ड है वो पूरी तरीके से, टायर्ड मतलब थका हुआ होता है, वो पूरी तरीके से अलग है. और उसके बाद है एग्रेसिव, रिलैक्स्ड, काम, कॉन्फिडेंट. तो यहाँ पे आप एग्रेसिव को सर्कल करेंगे, क्योंकि बाकी रिलैक्स्ड, काम एंड कॉन्फिडेंट जो है वो एक साथ रिलेट करते हैं. सो अब आई होप यू अंडरस्टैंड दिस चैप्टर, एंड वी विल मीट इन अवर नेक्स्ट लेसन. थैंक यू सो मच, एंड वी विल मीट अगेन. Till then, take care. Bye. See you soon.